आखिर ये ग्रैंड कैनियंस बनते कैसे हैं? देखो, जब इस बंदे ने रेत के गड्ढे में धीरे धीरे पानी डाला तो रेत गर्म होने की वजह से उस जगह का पानी सूख गया और रेत सख्त बन गई। फिर ऊपर से सूखी रेत डालकर गड्ढे को फिर से ढक दिया गया। यही प्रोसेस इसने 3 बार दोहराया, जबकि असली कैनियंस में ये हजारों बार होता है। और चौथी बार इसने ऊपर की ढीली रेत हटा दी तो भाई साहब जो निकला वो देखने लायक था। एकदम नेचुरल रॉक जैसा स्ट्रक्चर बन गया। लेकिन असली मजा तो इसके बाद आया, जब उसने उस रॉक पर पानी बहाकर दिखाया कि कैसे नेचुरल फ्लड्स और पानी की ताकत सालों में इस चट्टानों को काट कर ग्रैंड कैनियन बना देती है। आखिर में जब उसने उसे फोड़ा तो अंदर से निकली एकदम वैसी ही लेयरिंग जैसे आज हम असली कैनियंस में देखते हैं। मतलब बंदे ने पूरी धरती की जियोलॉजी सिर्फ 2 मिनट में समझा दी।